हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए काढ़ा बनाने की रेसिपी लेके आई हूँ। क्योंकि अभी बारिश का मौसम है और सबको सर्दी ज़ुकाम तो होता ही रहता है, इसलिए मैं आज घरगुती काढ़ा बनाने वाली हूँ। काढ़ा बनाने के लिए हम लोग को 1 गिलास पानी, तुलसी के कुछ पत्ते, दालचीनी, इलायची, काली मिरी, लवंग और अदरक का टुकड़ा लेना है। अब देखते हैं इसे बनाने की प्रोसीजर। बनाने के लिए अब हम एक पतीले में 1 गिलास पानी बॉईल करके लेने वाले हैं। पानी बॉईल हो रहा है, तब तक हम सब ये बारीक कर लेते हैं। खलबत्ते में दालचीनी का टुकड़ा, इलायची, काली मिरी, लवंग और अदरक का टुकड़ा डालेंगे और ये सब बारीक करके लेंगे। जैसे बारीक हो गया है, अब हम इसे बॉईल हुए पानी में डालने वाले हैं और तुलसी के 2-3 पत्ते डालेंगे। और ये 1 गिलास पानी को हम लोग को आधा गिलास पानी बना के करना है। हम लोग का 1 गिलास पानी लगभग आधा गिलास पानी हो गया है। अब इसे हम सर्व करते हैं। हम लोग का काढ़ा रेडी है। ये काढ़े की रेसिपी मैं चाहूँगी कि आप ज़रूर करके देखिए। ऐसे बारिश के मौसम में सबसे अच्छी रेसिपी है ये। और आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट में